हेलो दोस्तों, अगर आप लोग भी रील्स या कॉमेडी फनी शॉर्ट्स वीडियो के लिए ये नो साउंड इफेक्ट्स चाहिए, आप लोगों को फ्री में साउंड इफेक्ट चाहिए, फनी साउंड इफेक्ट, तो बिना कॉपीराइट के साउंड इफेक्ट आप लोगों को मिल जाएगा। आप लोग सबसे पहले अपने क्रोम ब्राउजर को या गूगल को ओपन कीजिए, वहाँ पे माई इंस्टेंट सर्च करना है। यहाँ पे माई इंस्टेंट सर्च करने के बाद फर्स्ट वाले लिंक पे क्लिक करना है। क्लिक करने के बाद यहाँ पे बहुत सारे नो साउंड इफेक्ट्स आ जाएंगे। यहाँ पे देखिए, आपको एक साउंड सुनाते हैं। अब इसको डाउनलोड कैसे करना है, ये जो फाफा या वाइन लिखा हुआ है, यहाँ पे इस पे क्लिक कर देंगे। इस पे क्लिक करने के बाद यहाँ नीचे आएंगे तो यहाँ पे डाउनलोड MP3 का ऑप्शन आ जाएगा। डाउनलोड MP3 इस पे क्लिक करके इसको डाउनलोड कर लेंगे। जैसे डाउनलोड हो जाएगा तो आप लोग इसको यूज कर सकते हैं।